जी पहली मीटिंग जैसे प्रदेश कांग्रेस की पहले मीटिंग हुई ऐसे ही सीएलपी की आज मीटिंग थी हमारे अध्यक्ष जी राजा बड़ेंग साहब हमारी छोटी बहन डिप्टी लीडर मेरे अरुणा जी वो भी साथ हैं वरिंद्रीत सिंह पाड़ा जी वो कहाँ गए हाँ, पाड़ा साहब भी पीछे हैं कैप्टन शब्दीत सिंह संधु साहब तो ऐसा है कि बहुत सारे एम भी इंदिरा भवन आना चाहते थे नए दफ्तर को भी देखना चाहते थे और क्योंकि आज कांग्रेस वर्किंग कमेटी कि मीटिंग की वजह से बघेल साहब जिनको हमने स्पेशली इनको रिक्वेस्ट की थी कि आप चंडीगढ़ में मीटिंग कीजिए मगर आज उन्होंने ये बात हमें कही कि आज वर्किंग कमेटी की मीटिंग है मुझे आज टाइम निकाला नहीं जा पाएगा और टाइम बहुत कम है तो इसलिए सभी लोग इधर आ गए और जो हमारे बेसिक इश्यूज़ हैं कैसे हमने आम आदमी पार्टी और मान की गवर्नमेंट को घेरना वो सारे इश्यूज डिस्कस हुए हैं और आज ये जो हमारे आ, साथी ने बात की ये बिल्कुल ठीक है जब ये ऑपोजिशन में थे आप वाले तो ये इनका कहना था कि तीन सेशन हम कम से कम चालीस सीटिंग ईच किया करेंगे उसका मतलब था साल में एक सौ बीस होगी और पिछले दस तीन साल से लगातार एवरेज दस दिन की सीटिंग है और पहली दफ़ा ये हुआ पचहत्तर साल में कि विंटर सेशन ही नहीं बुलाया उन्होंने यहाँ तो सर्दी मेरा कल केजरीवाल साहब को नहीं लगती सेशन ही नहीं बुला रखा जी और आप वना पर बैठे हुए हैं वपासना पर नहीं है पंजाब में कब्जा करने को बैठे हुए अब ये इन्होंने बिल्कुल उसको मान को एक तरफ बैठा रखा है कब्जा इनका है सारी ट्रांसफर्स ये कर रहे हैं और जो बाई इलेक्शन हो रही है उसको मॉनिटर कर रहे हैं क्योंकि केजरीवाल साहब की मर्जी ये है कि अरोड़ा जी किसी ढंग से जिनको राज्यसभा के एमपी को लड़ा रहे हैं कि ये जीतेंगे तो फिर ही राज्यसभा की जगह खाली होगी सो बेसिकली अपनी जीत के लिए वहाँ काम कर रहे हैं मगर हमें पूर्ण आस है विश्वास है हमें कि पंजाब के लोग इनको रिजेक्ट कर कर भेजेंगे आपने देखा ही है कि क्या हालात है वहाँ के दो दिन पहले एक सिटिंग आर्मी के कर्नल को उसके बेटे को कैसी पंजाब पुलिस के जरिए उनकी पिटाई हुई है शर्मनाक घटना है और सारी कांग्रेस पार्टी कर्नल साहब के साथ और उनकी फैमिली के साथ खड़ी है हमारी तो पहचान ही आपको पता है जय जवान और जय किसान की है पहले तो जय जवान जय जवान वाला जो भर्ती थी वो बीजेपी ने बंद कर दी और अब जवानों की और हमारे ऑफिसर्स के साथ जो तौर तरीका अपना रखा है एक भी अभी तक स्टेटमेंट केजरीवाल की या भगवंत मान की कंडेमनेशन की नहीं आई और हम मांग करते हैं कि ये ऑफिसर्स के खिलाफ इंक्वायरी टाइम बाउंड हो इन पर केस रजिस्टर किया जाए और नौकरी से ये निकाले जाए ये बात आम आदमी पार्टी